सभी लोग बोले, ताली बजाकर बोले। इतने हाथ जोड़कर कहने लगी स्वामी मेरे भाई को छोड़ दो मेरे नाम मती मारो सिरत को श्याम वखत सुधी भैया की आवेगी मती मारो। और भैया आने एक सुधी आवे कार्तिक में जी एक सुधी आवे कोई मैं तो करूंगी माधव खत सुधी भैया की आवेगी मैं।
तो